अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे भाइयों, आज बट गोट फार्म आ गया है और छा गया है। ऐसे बकरे बकरियां आपको पूरे पाकिस्तान में कोई नहीं देगा जो मैं देने जा रहा हूं। सबसे पहले मेरा नंबर नोट कर लें, 0346 58 10 419। उसके बाद जो नए हैं मेरे बट यूट्यूब चैनल पे, वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और ऐसी ब्रीड आपको दिखाने जा रहा हूं जो पूरे पाकिस्तान में कोई नहीं दिखा सकता। ये